नमस्ते फ्रेंड्स, मैं अंजू गुप्ता अपरा अंजू किचन में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम अदरक का सूप बनाएंगे। इसमें अदरक, नींबू, हींग, काला नमक पड़ता है जो कि पेट के लिए बहुत अच्छा है। ये मेरी सासू माँ की रेसिपी है और जब भी वे बनाती हैं हम लोग सब बहुत शौक से पीते हैं। तो चलिए आइए बनाते हैं अदरक का सूप। अदरक का सूप बनाने के लिए हमें चाहिए अदरक। ये 4 लोगों के लिए सूप का मैं बता रही हूँ। 1/4 चम्मच हींग, 1 छोटी चम्मच जीरा, आधी चम्मच काला नमक, थोड़ा सा सफेद नमक, 1/4 चम्मच देसी घी, 1 नींबू। यहाँ मैंने अदरक को छीलकर बारीक टुकड़ों में काट लिया है। अब इसको हम मिक्सी में थोड़ा सा पानी डालकर पीस लेंगे। और 4 कप पानी, 4 कप सूप के लिए 4 कप पानी। अदरक को मिक्सी में डालेंगे, थोड़ा सा पानी डालकर पीस लेंगे। पीसी हुई अदरक को पानी में घोल लेंगे। इसको छलनी से छान लेंगे। अपनी गैस जला लेंगे और इसको उबलने तक इंतजार करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इसमें उबाल आने ही वाला है। अब गैस को धीमी कर देंगे। इसमें मैं काला नमक और सफेद नमक डाल रही हूँ। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज्यादा कर सकते हैं। चला देंगे। इसमें मैं डालूंगी नींबू का रस, अब हम अपने छौंक की तैयारी करेंगे। सबसे पहले गैस जला देंगे, छौंक का बर्तन रखेंगे और उसमें घी डालेंगे। घी गरम हो गया है। अब मैं इसमें हींग और जीरा डालूंगी। जीरा हमारा क्रैकल कर गया है। गैस को बंद कर देंगे। और छौंक को सूप में डाल देंगे। गरम गरम सर्व करेंगे। जीरा और हींग नीचे बैठ जाते हैं, इसलिए थोड़ा चला चला कर कप्स में डालेंगे।
ये आपका गरम गरम अदरक का सूप पीने के लिए तैयार है।